साथियों, सही आप लोगों ने सुना है कि जो है नाम वाला वही तो बदनाम है। मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है? और ये जो शब्द हैं, ये किसी और के लिए नहीं है। ये पटना के एक होने वाला, बिहार का होने वाला पटना में एक सर हैं। ये उनके लिए ये सब सटीक सा बैठता है। वो सर जिन्होंने सबसे कम पैसे में लोगों को आईएएस आईपीएस बना दिया, वो सर जैसे उन्होंने 12,000 जैसे 12,000 पुलिस का एक बार में उन्होंने रिजल्ट दिलवाया। उनके कोचिंग से एक बार 12,000 जैसे रिजल्ट आया, लोगों का चेयर हिल गया, लोगों का कुर्सियां हिल गई, बड़े बड़े लोगों का हिल गया। उसी साजिश में आज जो है उन सर को लोगों ने ऐसे सुनने को मिल रहा है, मैं देखा नहीं हूँ, आज उनको जेल हो गई। इसलिए सर चिंता नहीं कीजिए, आपके लिए पूरे देशवासी है। और वो सर कोई और नहीं है, वो है खान सर, जिनका नाम सुनते रूह कांप जाता है। एक छोटे से परिवार से बिलोंग करने वाला वो व्यक्ति, जिनके पास 35 रुपये नहीं था जो लखनऊ अपना घर वापस जा सके उत्तर प्रदेश में, और उस 35 रुपये न होने की वजह से आज वो घर नहीं गए तो पटना में आज उन्होंने अपना किला ठोक दिया, जिसको देख के बड़े बड़े लोगों का दिल दहल जाता है। उनसे मिलने के लिए बड़े बड़े लोग जो है तरसते हैं, काश कहते हैं कि एक बार सर शायद खान सर से मुलाकात हो जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़रा शेयर कर दीजिए। और सर आपको दिल से सैल्यूट है और हम सब आपके साथ हैं। थैंक यू।